Assalamu quick home remedy for dry cough. फिटनेस नेक्स्ट लेवल में आज मैं आपको सर्दियों में ड्राई कफ को दूर करने का एक बहुत ही मौसर और इंस्टेंट छोटा सा टोटका बताऊंगी। आपको ज़्यादा मुश्किल पेश नहीं आएगी। इससे ना सिर्फ आपकी ड्राई कफ जाएगी बल्कि जिनका गला ख़राब है या गले में खराश फील होती है वो भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप इनके अज्जा नोट कर लें। 1 कप पानी उबलने के लिए रख दें और उसमें 2 चम्मच शहद के मिला दें। 1 चम्मच लेमन जूस मिक्स करके कावा बनाएं। ठीक है, जब वो कावा बन गया है तो आप उसको पिएं। और इसको आपने दिन में 2 बार यूज़ करना है और कॉन्टिन्यूस आपने 4 दिन तो ये अमल करना है। और उसके बाद सेकंड ये है कि रात को जब आप सोएं तो 1 कप नीम गर्म दूध में 2 चम्मच शहद मिला कर पिएं। इससे आपको सुकून मिलेगा। आपका गला ख़राब जितना है वो ख़राब है उतना वो तेज़ी से ठीक होगा। है ये थोड़ा सा स्लोली प्रोसीजर बट इससे शोर आराम ज़रूर आ जाएगा। और शहद में तो हर मर्ज़ की शफा रखी गई है। और नंबर 3 ये है कि अदरक जो है, अदरक लेमन जूस और शहद का भी आप कावा बना सकते हैं। ये भी बहुत मुफीद साबित होता है। जो अदरक होती है ये बहुत सारे गला साफ़ करती है, जितना भी ख़राब हो बहुत बेनिफिट साबित होती है। तो इंशाल्लाह आप ये रेमेडी यूज़ करें, आपको फ़र्क पड़ेगा।